ओके दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था, मेरा टूर साउथ ईस्ट एशिया कंट्रीज़ का, जिसमें स्टार्टिंग फ्रॉम दुबई एंड देन गोइंग टू मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड, वो शुरू हो गया है। मैं मॉन्ट्रियल के एयरपोर्ट पे पहुंच गया हूं। रात की ड्राइव की थी बाय रोड फ्रॉम ऑटवा। सो नाउ आई एम इन मॉन्ट्रियल एयरपोर्ट। कोई 8 बजे हैं सुबह के, मेरी फ़्लाइट कोई 9 बजे है। तो 1 घंटा में हम बोर्ड करेंगे और इस दौरान ट्राई करूँगा कि मैं आपको थोड़ा सा अपडेट करूँ एमिरेट्स की इकोनॉमी क्लास के बारे में। उनकी चेक इन बड़ी इजी थी, बाय ईमेल वो ऑफ़र करते हैं ऑनलाइन। आप जा कर के उसको चेक इन कर लें। और उसके अलावा ये है कि अगर आपके पास अगर सीट की सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी होती है तो वो भी कर सकते हैं। तो मेरी सीट जो थी, मैंने रिक्वेस्ट की थी कि मुझे या तो आयल दे दें या विंडो दे दें, तो मुझे लकीली विंडो मिल गई। तो उससे हो सका तो फिर जब दुबई में लैंड करेंगे तो उसका एरियल व्यू भी आपको दिखाऊंगा। तो सो फार सो गुड। तो फिर अब जब बोर्डिंग करेंगे तो फिर आपको दिखाता हूँ। इसमें एमिरेट्स का ये जहाज़ छोटा जहाज़ है, इतना बड़ा नहीं है। मॉन्ट्रियल का जहाज़ जो होता है वो छोटा होता है। बोइंग तो होता है खैर, और जेट भी होता है, लेकिन जो वो उनकी बड़ी एयर बस है जो टोरंटो से चलती है वो नहीं होती, डबल डेकर जहाज़। तो देखते हैं कैसा सफ़र जाता है और फिर मिलेंगे आपको जहाज़ के अंदर। ओके, तो जनाब बोर्डिंग हो गई है और अब मैं ये बैठ गया हूँ जहाज़ में। आप देख सकते हैं यहाँ पर विंडो सीट मिली है, लेकिन प्रॉब्लम जो है वो ये है कि जो प्लेन का जो विंग है वो मेरे बिल्कुल ही सामने है, तो व्यू कोई अच्छा नहीं मिल रहा। लेकिन बहरहाल आपको मैं अपडेट करता हूँ अबाउट से फैसिलिटीज़ इसमें क्या क्या हैं। तो ये देखते हैं आकर के।
3 घंटे का सफ़र और बाकी है हमारा दुबई पहुंचने में। तो ये फ़्लाइट फ्रॉम मॉन्ट्रियल टू दुबई, ओवरऑल एक्सपीरियंस तो मेरा ख्याल है काफ़ी बेहतर है इसका कंपेयर टू। तकरीबन 5 साल पहले मैंने एक दफ़ा इनकी टोरंटो से जो एयर बस चलती है उस पर मैंने सफ़र किया था। इसके बाद अब ये 777 जो है इस पर सफ़र किया है। डेफिनेटली 777 जो है एक छोटा जहाज़ है कंपेयर टू द एयर बस जो कि वो 380 है, कौन सी है उस पर होती है। लेकिन लेग रूम गुड था, खाना जो था वो उसमें थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। उसका शायद थोड़ा सा मेरे हिसाब से मेयार जो है वो कम हुआ है। ऑप्शन जो थी वो अच्छी नहीं थी और लास्ट टाइम जो था इनका मच बेटर फूड था। सैलड वाज बोरिंग एक्चुअली, भाई बहुत ही प्लेन सैलड था। ब्रेकफास्ट में इन्होंने अच्छा ऑप्शन दिए थे, पैनकेक भी ऑफर था, कोफ्ता कबाब भी थे, ऑमलेट भी था। तो ऑल दोज थिंग्स आर अवेलेबल, इट वाज रियली इंटरेस्टिंग। So overall it is a good airline to travel with in economy class. Leg room good अच्छा है, बैठने की जगह अच्छी है और crew जो है quite friendly है। तो all these facilities are available. So yes, it's I would give 8 out of 10 this time. Okay, so यहाँ पे वीडियो ख़त्म करते हैं and let's see you in Dubai. Bye bye.